यहाँ पर फंस गई गाड़ी और मंगवाई है हमने मशीन, और उसको पट्टा बांध के खींचा है और इधर ये लोग देख रहे हैं। ये पट्टे को कर रहा है पीछे को, और ये गाड़ी होगी पीछे को। निकलनी तो आगे को थी, लेकिन ये गाड़ी जा नहीं पा रही है, इसलिए आई है मशीन।